ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਗੌਸਲਾ ਪੜਿਆ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾ ਗੌਸਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਇਹਦੀਆਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜੇ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਰਫੇਸ ਡਰਾ ਕਰਿਆ ਕਰਨਾ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਕਵਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ EDS ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪਤਾ ਕਰਿਆ ਕਰਨੀ ਤੀਸਰਾ ਚਾਰਜ ਪਤਾ ਕਰਿਆ ਕਰਨਾ ਚੌਥੀ ਚੀਜ਼ ਗੌਸਲਾ ਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਿਆ ਕਰਨਾ ਬਸ ਆ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਤਾ ਅਤੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਆਪਾਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕਰਨੀਆਂ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਦੀ ਇਗਜ਼ਾਮ 'ਚ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਆ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਜੇ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ EDS ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਚਾਰਜ ਇਨਸਾਈਡ ਕਿੰਨਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ 'ਚ ਪੂਰਾ ਸਮਝਿਓ ਦੇਖੋ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈ E ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਡਾਇਗਰਾਮ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਲੌਂਗ ਯੂਨੀਫੋਰਮਲੀ ਚਾਰਜਡ ਵਾਇਰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਇਰ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਹ ਇੱਕ ਵਾਇਰ ਬਣਾਤੀ ਵਾਇਰ ਹੈਗੀ ਚਾਰਜਡ ਚਾਰਜ ਬਣਾਤੇ ਆਪਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦੇ ਕਾਰਨ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈਗਾ ਮੰਨ ਲਓ ਪੀ ਪੁਆਇੰਟ ਪੀ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਆ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਈ ਐਟ ਪੀ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੁਆਇੰਟ ਪੀ 'ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਟੈਪ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਦੀ ਖਾਸ ਗੱਲ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸਿਮਿਟਰੀਕਲ ਹੁਣ ਇਹ ਸਿਮਿਟਰੀਕਲ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਿਓ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਕਿੱਦਾਂ ਡਰਾ ਕਰਨਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਰਫੇਸ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀ ਪੁਆਇੰਟ 'ਚੋਂ ਪਾਸ ਕਰੇ ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਵਾਇਰ ਨੂੰ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰ ਲਈ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਉੱਪਰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਹੇਠਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਚਾਰਜ ਬਚੇ ਉਹ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਰਫੇਸ ਬਣਾਤਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਸਰਫੇਸ ਬਣਾਇਆ ਨਾ ਤਾਰ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਦੇਖਿਓ ਸਿਮਿਟਰੀਕਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਸਰਫੇਸ ਵੱਲ ਜੇਕਰ ਧਿਆਨ ਮਾਰੀਏ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਹ ਡਿਸਟੈਂਸ ਸੇਮ ਆ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰ ਲਓ ਜਿੰਨਾ ਇਹ ਇੱਧਰ ਆ ਓਨਾ ਇੱਧਰ ਆ ਇਹ ਸਿਲੰਡਰ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਦਾ ਨਾ ਸਿਲੰਡਰੀਕਲ ਸ਼ੇਪ ਹੋ ਗਿਆ ਰੇਡੀਅਸ ਆਫ ਬੇਸ ਜਿੰਨਾ ਹੈਗਾ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਓਨਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਆਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਸੇਮ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਸਟੈਪ ਨੰਬਰ 1 ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਰੋਗੇ ਗੌਸੀਅਨ ਸਰਫੇਸ ਬਣਾ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਸਰਫੇਸ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆ ਸਿਲੰਡਰੀਕਲ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਸਿਲੰਡਰੀਕਲ ਸਿਲੰਡਰੀਕਲ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਸੇਮ ਆਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਵਾ ਸੇਮ ਪਹਿਲੋਂ ਸਮਝ ਲਿਓ ਫਿਰ ਨੋਟ ਕਰਿਓ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਦੇਖੋ ਹਜੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਿਮਿਟਰੀਕਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਨਹੀਂ ਕਵਾਂਗੇ ਹਜੇ ਤਾਂ ਆਰ ਸੇਮ ਹੋਇਆ ਨਾ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਵੇਖਣਾ ਥੀਟਾ ਥੀਟਾ ਕਿਹਦੇ ਕਿਹਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋਣਾ ਵਾ ਈ ਅਤੇ ਡੀ ਐੱਸ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਈ ਅਤੇ ਡੀ ਐੱਸ ਜਾਂ ਡੀ ਏ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਲਾਈਨਸ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਪਲੱਸ ਤੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਲਾਈਨਸ ਪਲੱਸ ਤੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਲਾਈਨਸ ਇੱਦਾਂ ਕਾਫੀ ਹੋਣਗੀਆਂ ਮੈਂ ਦੋ ਕੁ ਬਣਾਤੀਆਂ ਪਲੱਸ ਤੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਲਾਈਨਸ ਈ ਬਣਾਤਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਇਹ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜੇ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆ ਮਾਰਕਰ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਆ ਸਿਲੰਡਰੀਕਲ ਆ ਨਾ ਇਹਦੇ ਕਿੰਨੇ ਸਰਫੇਸ ਆ ਧਿਆਨ ਮਾਰੋ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਸਰਫੇਸ ਆੜਾ ਗੋਲ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਇੱਧਰਲੇ ਬੰਨੇ ਸਰਫੇਸ ਦੋ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਤੀਸਰਾ ਆੜਾ ਸਰਫੇਸ ਜੀ ਆਲਾ ਦੁਆਲਾ ਪੂਰਾ ਕਿੰਨੇ ਸਰਫੇਸ ਨੇ ਇੱਕ ਆਹ ਵਾਲਾ ਪੂਰਾ ਆਲਾ ਦੁਆਲਾ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਸਰਫੇਸ ਇੱਕ ਹੇਠਾਂ ਵਾਲਾ ਸਰਫੇਸ ਟੋਟਲ ਤਿੰਨ ਸਰਫੇਸ ਆ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਧਰਲੇ ਸਰਫੇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਇਕੱਲੀ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਆਹ ਪੂਰੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਧਰਲੇ ਸਰਫੇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਇਹਦਾ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਕਿੱਧਰ ਬਣਾਈਦਾ ਇਹਦੇ ਪਰਪੈਂਡੀਕੂਲਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਡੇ ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਅਤੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਫਰਕ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਾਈਦਾ ਸਰਫੇਸ ਦੇ ਪਰਪੈਂਡੀਕੂਲਰ ਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਇੱਥੇ ਵੇਖੋ ਇਸ ਸਰਫੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੂਰਾ ਦੇਖੋ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਏਰੀਆ ਵੈਕਟਰ ਅਤੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਪੈਰਲਲ ਜਾਂਦੇ ਪਏ
हर एक जगह ते एरिया वैक्टर ते इलैक्ट्रिक फील्ड एक दूजे के पैरल जाते पे थीटा किन्ना जे पैरल होण ते 0 डिग्री सरफेस के इतने परपेंडिकुलर जरूर हैगा पर थीटा किन्ना इन्हां दोनों के विचकार 0 डिग्री इत्थे थीटा किन्ना हो गया हर एक जगह ते सेम 0 डिग्री जे इत्थे 0 इत्थे 0 ई ते ए दे विचकार जिथे मर्जी बना लो ई ते ए दे विचकार थीटा हमेशा सेम रहा इन्ना क्लीयर हुंदा इत्थे थीटा हैगा जे 0 डिग्री जेकर मैं आ सरफेस सिलैक्ट करा उपर वाला आ सरफेस नंबर हो गया 1 डायग्राम इदा कंपलैक्स जी हो जानी ध्यान रखोगे आपे पता लग जाना आ सरफेस नंबर हो गया 2 ते आ जेदे बारे सानू समझ लग गई ये सरफेस केड़ा हो गया 3 हो गया जे 1 दी गल करिए इहदा एरिया वैक्टर आ उपरले सरफेस का किधर हुंदा इहदे परपेंडिकुलर तां आ हो गया एरिया वैक्टर इलैक्ट्रिक फील्ड किधर आ परले बन्ने ना सोचो प्लस आ ते प्लस तों बार बार निकलदी पई जे तुसीं सारियां परले बन्ने सोचदे पए आ फिर ते ई ते ए दे विचकार इत्थे किन्ने डिग्री बनना जे 90 डिग्री जे तुसीं सारियां इक्को डायरेक्शन च देखदे पए इन्ना क्लीयर हो गया इत्थे हर एक जगह ते 90 डिग्री इत्थे भी हर एक जगह ते किन्ने डिग्री 90 डिग्री इत्थे हर एक जगह ते किन्ने डिग्री 0 डिग्री इत्थे थीटा हैगा जे 0 डिग्री इहनूं कहिंदा जे प्रॉपर समिट्रीकल सरफेस जिहदे विच आर सेम रहे थीटा बटवीन ई एंड ए थीटा बटवीन ई एंड ए सेम रहे उहनूं समिट्रीकल सरफेस कहिंदा जां गौजियन सरफेस कहिंदा पहला स्टैप कंप्लीट हो गया दूसरा स्टैप की हैगा दूसरा स्टैप हैगा की पता करना ई डी एस इहनूं कहिंदा क्लोज्ड इंटीग्रेशन इत्थे लूप जी इदां बना दे दी ई डी एस किन्ने सरफेस ही टोटल 1, 2 ते 3 पहला सरफेस दूसरा सरफेस ते तीसरा सरफेस ठीक है आ क्लोज का मतलब सारिया का सम कर देना आपां टोटल देखना हुंदा आपां इत्थे डॉट प्रोडक्ट हुंदा डॉट प्रोडक्ट हटूगा तो की आ जाना कॉस थीटा डॉट प्रोडक्ट हटूगा तो की आ जाना कॉस थीटा डी एस ते डी ए इक्को ही मान के चलो डॉट प्रोडक्ट हटूगा तो कॉस थीटा सरफेस नंबर 1 ई ते ए च एंगल किन्ना 90 इत्थे किन्ना भरांगे 90 डिग्री सरफेस नंबर 2 ई ते ए च एंगल किन्ना 90 डिग्री सरफेस नंबर 3 ई ते ए च एंगल किन्ना 0 डिग्री इत्थे 0 भरांगे कॉस 90 0 कॉस 90 0 बचिया केड़ा एहो कॉस 0 किन्ना हुंदा 1 की आजूगा ई इत्थे 1 आजूगा ना आ 1 आ गया तो यो बचिया तो डी एस की इंटीग्रेशन डी एस की इंटीग्रेशन डी एस तो पूरा एस बनना तो पूरा सरफेस एरिया सिलेंडर का कि 2πRH छोटे छोटे डी एस छोटे छोटे डी एस रल के पूरा सरफेस बन जाना तो वह कि होंगे कर्व्ड सरफेस एरिया 2πRH मान लो यदि हाइट हैगी एच ज लेंथ मान लेने एल एल छोटे छोटे डी ए जां डी एस रल के की बन जूगा 2πRL इत्थे की आ जाना ई 2πRL इन्नी चीज़ होगी तीसरा एदी वैल्यू आ गई जे आ जेड़ा ई डी एस ही ना एदी वैल्यू किन्नी आ गई ई मल्टीप्लाई बाय 2πRL तीसरा की पता करना चार्ज इनसाइड इनसाइड चार्ज किन्ना होगा क्यू की वैल्यू इनसाइड चार्ज किन्ना होगा इन्नी क चीज़ है ना इतों तक लेंथ किन्नी यदी एल तुहानू वो दसे ना लीनियर चार्ज डेंसिटी सरफेस चार्ज डेंसिटी ते वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी लीनियर चार्ज डेंसिटी हुंदी लैम्बडा लैम्बडा जे एक लाइन दे विच चार्ज होवे ते इहनू कहिंदा लीनियर चार्ज डेंसिटी नू किहना डिनोट करीदा लैम्बडा इह हुंदा वा चार्ज डिवाइडेड बाय लेंथ चार्ज डिवाइडेड बाय लेंथ ते इत्थों क्यू किन्ना आजूगा लैम्बडा इंटू एल क्यू दी वैल्यू अंदर चार्ज किन्ना वा लैम्बडा एल 1, 2, 3 तीन चीज़ा आ गई हूँ आपां अप्लाई करना गॉस लॉ फोर्थ की आ गया अप्लाई गॉस लॉ
गौसला अप्लाई करिए की हुंदा गौसला EDS क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट हुंदा ना काली कीता है गौसला की हुंदा EDS क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट एदी वैल्यू किन्नी आ गई है एदी वैल्यू किन्नी आई E इंटू 2πRL क्यू दी वैल्यू किन्नी आई क्यू किन्ना आया लैमडा एल हेठा एप्सिलॉन नॉट एल ना एल कैंसल की आऊगा लास्ट रिजल्ट एदा रिजल्ट आना जे फाइनल ई के दे इक्वल आ जाना ई के दे इक्वल आ गया आ पूरी चीज़ उधर डिवाइड होगी 1/2πε0 लैमडा अपॉन आर सिर्फ मैं इनू उधर खड़िया वा 1/2πε0 लैमडा बाय आर जब आप कपैसिटर करते पे ही ध्यान ना सुनियो जो आप कपैसिटर करते पे ही लास्ट तुम्हें मैं कंसेंट्रिक स्फीयर वाला इदा का कपैसिटर भी कराया ही तो एक तुम्हें मैं कराया ही सिलंडरीकल वाला इस तरह का भी कराया ही तो ये एक इदा का एक्सप्रैशन है तुम्हें मैं कहा ही अगे जाके डेरीवेशन पूरी आ जानी तो अज आप पढ़िया जी उस ई की वैल्यू इदा भरी ही आप 1/2πε0 लैमडा बाय आर क्लीयर नोट कर लो ये जो पहली एप्लीकेशन आ इदा हर एक आप स्टैप करने आपे तो पता लगन डे पैने इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू सिलेंडर सिलेंडरीकल वायर आ समझ लो फिर पूरा प्रॉपर आप सिलंडर बना दें ये सिलंडर केड़ी टाइप का हैगा जी कंडक्टिंग कंडक्टिंग सिलंडर वो होंगे आ जिन्हां दे विच चार्ज मूव करके सरफेस के उपर आ जाता जे इत्थे कितें चार्ज होगा ना कंडक्शन हो जाती है तो चार्ज मूव करके कितें आ जाता सरफेस के उपर तो इहदा रेडियस हैगा वा कैपीटल आर इहदी लेंथ हैगी आ समॉल एल इन्ना क्लीयर हो जाता सब तो पहला स्टैप इलैक्ट्रिक फील्ड पता करनी गौसला ला के गौसला दे चार स्टैप आ यूनिट वन दे विच केड़ा ला हुंदा जी गौसला तो यूनिट थर्ड जिहड़ा पढ़ांगे ना आपां मैगनेटिज्म वाला उच हुंदा एम्पीयर सर्कुटल ला ठीक है दोनों की इंपोर्टेंस हैगी गौसला दे विच आपां गौसियन सरफेस बनाईदा एम्पीयर ला दे विच आपां एम्पीरियन सरफेस बनाईदा जो गौसला दे विच चार स्टैप आ उहदे भी इदां ही करने आपां चार चार स्टैप ठीक है सब तो पहलों आपां की ड्रा करना गौसियन सरफेस तो गौसियन सरफेस की खासियत हुंदी समिट्रीकल हुंदा गौसियन सरफेस होना चाहिए समिट्रीकल इत्थे गौसियन सरफेस किदां लभांगे आपां मान लो इत्थे हैगा वा पी पॉइंट इलैक्ट्रिक फील्ड पता करनी जां इस तरह हुंदा सिलंडर चार्ज्ड आ आप इस जगह पर पी पॉइंट भी रख ही सकते हैं ठीक है दो लोकेशनस ने ए दियाँ क्योंकि ये हुण वो चीज़ नहीं रह गई जिदा आप लोंग वायर पहलों देखी सिलंडर आ जाते पी पॉइंट इन साइड हो सकता ज पी पॉइंट कितने हो सकता आउटसाइड सब तो पहलों केस आप लेना जे इनसाइड का गौसियन सरफेस आप ड्रा किया आ एक्सिस हो गया यदा सिलेंडर का एक्सिस हो गया आप इस तरह का सरफेस ड्रा करता कोई जिहड़ा पी पॉइंट चो पास करे तो यह भी छोटा जिहा सिलेंडर ही आदी लेंथ इन्नी रखनी जिनी एदी आ ठीक है मैं इन्ना क जरूर बनाता पर यह पूरा इन्ना ही जी लेंथ इन्नी आ पर रेडियस किन्ना सिर्फ पी तक छोटा आर मान लें ये आ जिहड़ा आर आ लैस दैन आ कि कैपीटल आर दे तो यह समिट्रीकली होना सेम वो आंगू ठीक है वह स्टैप रिपीट करने कर लियो इतने हर एक जगह पर आर की होना सेम तो थीटा भी की होना सेम आर भी हर एक जगह पर सेम थीटा भी हर एक जगह पर की आ सेम फिर यह समिट्रीकल बन गया दूसरी चीज़
दूसरी चीज़ आपां की पता करीदा ईडीएस, ईडीएस किन्ने सरफेस आ इहदे फस्ट सैकेंड ते थर्ड, जिद्दां पुराना काम कीता तीन सरफेस आ, एक ली जीरो डिग्री दोनों ली नब्बे डिग्री, नब्बे नब्बे खत्म हो जाने, कल्ला केड़ा सरफेस होना फस्ट, फिर मैं इत्थे सिक्को लिख दिना फस्ट सरफेस होना किन्ने डिग्री वाला, ये आऊगा कॉस जीरो डिग्री वाला, कॉस जीरो किन्ना हुंदा वन ई, उस तरह डी एस की इंटीग्रेशन ई उस तरह, तो इत्थे की लिखना टू पाई, रेडियस किन्ना आर ते एच एहो ही आ पूरा, ये टोटल लंबाई इहदी उन्नी आ, ठीक है टू पाई आर एल, इन्ना क्लीयर हो जाता। तीसरा स्टैप गॉस ला अप्लाई करन दे लई, तीजा स्टैप की हैगा की पता करना आपां चार्ज इनसाइड पता करना, अंदर वार कोई चार्ज नहीं सारा सरफेस के उपर पिया, इनसाइड चार्ज की हैगा जीरो, जे चार्ज ही नहीं हैगा तो इलैक्ट्रिक फील्ड भी की बनूगी, जदों आपां अप्लाई कीता गॉस ला, गॉस ला आपां अप्लाई करांगे इलैक्ट्रिक फील्ड, गॉस ला हुंदा की आ ई डी एस इज इक्वल टू क्यू बाई एप्साइलन नॉट, एदा आंसर किन्ना आया ई इंटू टू पाई आर एल, क्यू दा आंसर किन्ना जीरो, ते ए पूरा की हो गया सारा कुछ इधर डिवाइड हो गया, इलैक्ट्रिक फील्ड इनसाइड किन्नी हो गई आ जीरो, इन्ना क्लीयर हो जाता। वैसे जे तुहानू ये चीज़ां समझ आउण डै पईआं, फिर जे तुहानू शुरू च ही पता लग जाता चार्ज नहीं हैगा इन्ने स्टैप ना करियो, इनसाइड चार्ज जीरो ते इलैक्ट्रिक फील्ड इनसाइड भी की होनी जीरो, इन्ना क्लीयर। दूसरा देखियो हुण इहदा केस, ये इनसाइड का ही आउटसाइड, आउटसाइड का की होगा, इत्थे मैं एक फिर उदा की चीज़ बना, एक सिलंडरीकल पोर्शन जिहा बनाता, जिहड़ा आ गॉसियन सरफेस बनाया ये उस पॉइंट चो पास करना चाहिए जिहदी इलैक्ट्रिक फील्ड जिथे आपां पता करनी है, ये हो गया गॉसियन सरफेस, गॉसियन सरफेस इहदा रेडियस किन्ना, पहले वाले का रेडियस हैगा ही कैपीटल आर, इहदा रेडियस हैगा छोटा आर, हुण छोटा आर जिहड़ा वड्डा वा आर ग्रेटर दैन आ दूजे नालों कैपीटल आर नालों, ठीक है आ स्टैप इदा ही लिख लियो, गॉसियन सरफेस दे उच्च इदा दी चीज़ लिखती। दूसरा दूसरा आपां की पता करना ई डॉट डी एस, जिदा इत्थे कीता इहदे भी तीन सरफेस, सिर्फ केड़ा सिलैक्ट होना जीरो डिग्री वाला कॉस जीरो डिग्री, इत्थे भी की आऊगा ई, सेम उदां दी चीज़ टू पाई आर ते एल, मेन इत्थे आ गया थर्ड चार्ज, उत्थे चार्ज किन्ना हैगा ही जीरो, इत्थे चार्ज किद्दां पता करना सेम ओह रूल, लैमडा लैमडा हुंदा क्यू डिवाइडेड बाय एल, क्यू डिवाइडेड बाय एल, पर इत्थे एल नहीं आना, इत्थे की आ जाना देखो उहदे विच सिर्फ एक लाइन ही जिहड़ा पिछला चीज़ ही, इत्थे दोवें बन्ने इदां दा सरफेस आ, चार्ज किन्नी जगह ते आ तुसीं देखो चार्ज किन्नी जगह ते आ, जिद्दां आ तुहानूं इदां लभदा पिआ ना ऐ लगण डिआ सिर्फ इधर ही आ, पर चार्ज साडे सामने भी हैगा उपरले सरफेस ते भी, आपां बणाया नहीं आ चार्ज, जिद्दां कोई भी चीज़ है ना कोई कॉपी देख लो उहनूं गोल जिहा करके इधर भी आ सरफेस के उपर सारे ते पिआ, सारे सरफेस के उपर आ ते सारे सरफेस का की फार्मूला हुंदा वा टू पाई आर एच, इस एल की जगह पर की आ जाना वा टू पाई, कित्थों तक आ चार्ज सिर्फ आर रेडियस तक ना कि इस आर तक, चार्ज किस रेडियस तक हैगा वा आर तक टू पाई आर ते एल, क्यू की वैल्यू किन्नी आ गई लैमडा इंटू टू पाई आर एल, ठीक है ना इत्थे भरांगे आपां क्यू की वैल्यू किन्नी आ गई लैमडा इंटू टू पाई आर एल। लास्ट फोर्थ स्टैप अप्लाई गॉसला, गॉसला अप्लाई कीता ओ की हुंदा ई डॉट डी एस क्यू अपॉन एप्साइलन नॉट, एदा आंसर किन्ना आया ई डॉट डी एस का किन्ना आंसर आया ई इंटू टू पाई समॉल आर ते एल, क्यू का आंसर किन्ना आया लैमडा इंटू टू पाई कैपीटल आर, लैमडा इंटू टू पाई कैपीटल आर ते एल हेठ एप्साइलन नॉट, टू पाई ना टू पाई कैंसल, एल ना एल कैंसल, ई किन्ना आ गया लैमडा
आर अपॉन एप्सिलॉन नॉट आर, इहदा फाइनल आंसर ही। इधर ध्यान दियो, पहलों तो आप देखते चार्ज कितना पता लगता इनसाइड, चार्ज इनसाइड। जे तो मैं इत्थे एक वायर बनाउना सिर्फ जिदा पहला पार्ट किया है, वायर ही उहदे उपर इदा चार्ज है, तो इहदी कोई ना कोई लंबाई हैगी ही एल, एल ते इस जगह ते आपां इलैक्ट्रिक फील्ड पता करनी है, जिहड़ा इह ते फस्ट केस ही अपने कोल सिर्फ वायर आला, वायर आला। सैकेंड केस जिहड़ा ही उह हैगा ही सिलंडरीकल वायर कह लो, सिलंडरीकल वायर ही बोल दिना इहनू, सिलंडर दी शेप इत्थे इदां पॉजिटिव चार्ज ही आले दुआले पूरा, पर देखो जे मैं इत्थे बना दा चार्ज इंज लगना सिलंडर दे विच चार्ज पिया वा, ठीक है ना, इत्थे मैं तां नहीं बनाया, पर आ जिहड़ा उपरला सरफेस है ना, अंदर वार कोई चार्ज नहीं हैगा, पर उपरले सरफेस ते ताडे आल ते पिछले बन्ने भी चार्ज पिया, इन्ना समझ आ जांदा, ठीक है। इत्थे पॉइंट हैगा ही पी, तो आपां इलैक्ट्रिक फील्ड पता करनी है। जे मैं इत्थे गॉसियन सरफेस बना दा, कोई गॉसियन सरफेस इदां बनाता, कोई सिलंडरीकल पोर्शन जिहा बनाता, इस तरह का सरफेस बनाया जिहड़ा पी नूं भी कवर करता, जिद्दां पी दे विच्चों भी सरफेस ने पास करना पी नूं भी कवर करना, तो एक किहो जी कोई शेप होनी चाहिए ना जमैट्री की, तो कि जमैट्री आपां सिलैक्ट कर ली सिलंडरीकल, इत्थे सिलंडरीकल बन सकता है। चार्ज का की फार्मूला वा, लैमडा अपॉन लेंथ, लेंथ लिख लो जा एरिया लिख लो जा वॉल्यूम लिख लो, ठीक है ना, ये फार्मूला लैमडा। उस तरह चार्ज किन्नी जगह ते, जे तुसीं लेंथ की जगह ते सिलंडर का फार्मूला ला दिने, सिलंडर का रेडियस हैगा आर, टू पाई आर ते एल, ये फार्मूला ला दोगे गलत आ, कारण की आ चार्ज ते सिर्फ एक लाइन ते ही आ, इधर ते चार्ज है नहीं आ, आ की शो करता पिया कि चार्ज हर एक जगह पर पिया, इन्ना समझ लग जाता, चार्ज कला इन्नी लंबाई पर आ सिर्फ इन्नी, तो ना इधर वध्या ना इधर वध्या, फिर आप चीज़ नहीं लानी कला एल ही लाना, इन्ना क्लीयर हो जाता ना, ठीक है। ये पहले केस के क्यू की वैल्यू लैमडा बाय एल ही, तो लैमडा फिर कि आ गया ही क्यू इंटू एल, लैमडा हुंदा वा क्यू बाय एल, तो क्यू के दे इक्वल आया ही लैमडा एल दे बराबर, आ चीज़ आप थोड़ी मिस्टेक करते पे ही, इस तरह तुहानू पता लग गया ना मेन इत्थे एल किवें आया, सिर्फ एक लाइन नू सिलैक्ट किया। जेकर इत्थे गल करिए आप एक बनाया सरफेस गॉसियन सरफेस जिहड़ा इहनू पूरे नू कवर कर लूगा, इस तरह कवर कर लूगा, जिहदा रेडियस किन्ना रखिया आर, इहदा रेडियस किन्ना हैगा ही कैपीटल आर। हुण जे मैं कहां चार्ज लैमडा के दे इक्वल हुंदा चार्ज अपॉन कोई भी डिस्टेंस भावें लेंथ आ, जे दो डिस्टेंस एरिया बन जाना तीन आ, तो वॉल्यूम बन जाना, इत्थे की लिखना चार्ज किन्नी जगह पर आ, अगे तो हैगा ही इको एल ते, जे आप पिछला केस वेखिए इको एल ते, पर हुण एल ते नहीं आ फैलिया पिया वा, इधर नूं भी फैलिया इधर नूं भी फैलिया, किन्ना डिस्टेंस फैलिया वा आर डिस्टेंस, फिर आपां लिखना ही टू पाई आर ते एल। एक इहदा फार्मूला हुंदा कर्वड सरफेस एरिया पूरे एरिए दा जिन्ने जगह ते चार्ज हैगा, लग गया पता, दसो समझ लगा, ठीक है। इदा क्यू की वैल्यू इत्थे आ गई, इहनू इधर लै जाना लैमडा इंटू टू पाई आर ते एल, इस तरह क्यू आपां इन्हां दा कैलकुलेट करते, तो वह सरफेस कढ़ने आ गए थीटा नब्बे वाला जीरो वाला, ठीक है। जे तुहानूं लगदा इहदी लोड़ आ नोट कर लो, नहीं तो पहलों लिखिया ही है, रहन दे, ठीक है ना, पवे ध्यान रखियो पूरा।
पिछले आर्टिकल नालों फर्क की हैगा उच्च कंडक्टिंग ही इच की आ नॉन कंडक्टिंग यदि इदा की शेप आनी कोई ना कोई सिलंडर आ जे ये इनसाइड चार्ज आ ना पिया तो वह बार बार नहीं जाऊ सरफेस के उपर मूव ही नहीं करना नॉन कंडक्टिंग आ जे तो कंडक्टिंग हो अंदर वारों कितने चल जाता सरफेस के उपर हुण आपां इहदे तीन केस बनाउने पहला पॉइंट आ गया पी इत्थे इत्थे इलैक्ट्रिक फील्ड पता करांगे दूसरा सरफेस के उपर पता करांगे ते तीसरा आउटसाइड पता करांगे इनसाइड ऑन द सरफेस पी नूं इत्थे लैके आउणा ते आउटसाइड पहला केस की आ गया इनसाइड इनसाइड चार स्टैप करी दे मैं सीधा गौसला अप्लाई करके वे ना इदां समझ आउंदा गौसला की हुंदा E डॉट डी एस क्यू अपॉन एपसाइलन नॉट आ चार्ज हों जे इनसाइड वाला ठीक है सीधा अप्लाई किया ई उस तरह डॉट प्रोडक्ट हटूगा कॉस थीटा तो थीटा कि एरिया आप कर लिया सिर्फ जीरो डिग्री वाला टोटल तीन सरफेस होंगे जे मैं इतने कोई गॉसियन सरफेस बना भी लेना यदा रेडियस कैपीटल आर जे यदी लेंथ एल जे इतने गॉसियन सरफेस कोई बना लिया गॉसियन सरफेस बना लिया जेदा रेडियस समॉल आर हो गया तो लेंथ वो पूरी उपर तक ही आ एल तक मैं इन्ना क बना पर उपर तक ही हों एल तक इन्ना समझ लग जाता इतने की आऊगा ई डी एस कॉस जीरो डिग्री आना क्यू इनसाइड कि आऊगा मेन आ चीज़ आ इन्ना दे क्यू इनसाइड कि आऊगा तो आ तो खत्म हो गया जीरो डिग्री वन हों डी एस ये लिखने आने चाहिए तू इनसाइड किन्ना हो सकता वा इत्थे इत्थे केड़ा फार्मूला लाउणा जिद्दां आपां लिखदे ने ना लैमडा हुंदा क्यू बाय एल हुंदा ना इस तरह सिगमा हुंदा क्यू बाय ए इत्थे एरिया लिखी दा ते एक हुंदा रो रो हुंदा क्यू बाय वी एल लिख लई दा जदों इको लाइन होवे इस तरह पिछले दे विच वी आपां सिगमा सिंबल वरत सकदे वै सिंबल ही इहनां दी कोई गल नहीं आ सिगमा कदों वरतीदा जदों की होवे इस तरह की चीज़ आ क्लीयर हो जाता जे तो इको लाइन आते लेंथ आ जाना जे इदा की कोई चीज़ आते एरिया आ जाना थर्ड जेकर इस तरह की कोई चीज़ आ इन साइड भी चार्ज पिया वा तो केड़ी चीज़ आ जानी वॉल्यूम ठीक है वॉल्यूम आ जाना इतों क्यू की वैल्यू की आऊगी क्यू किन्ना आऊगा क्यू हुंदा रो इंटू वी क्यू की जगह पर लिखता रो इंटू वी ई उस तरह डी एस कि आना आ पूरे का एदा नहीं आ पूरे का डी एस कि आऊगा टू पाई आर एच एच नू एल क्या आप रो उस तरह एपसाइलन नॉट उस तरह वॉल्यूम की हुंदा वॉल्यूम हुंदा एरिया इंटू लेंथ वॉल्यूम के इक्वल हुंदा एरिया इंटू लेंथ आ चीज़ उस तरह टू पाई आर एल रो उस तरह एपसाइलन नॉट उस तरह एरिया एरिया आ इन्ना क एरिया इन्ना क एरिया कि लंबाई तक जाता सिर्फ इन्ना क एरिया ये सर्कल आ ना सर्कल आ जिदा सिलंडर दे बेस सर्कूलर ही हुंदा ना सर्कल का एरिया की हुंदा पाई आर स्केयर सर्कल का एरिया की हुंदा पाई आर स्केयर तो ये कितों तक जाना पाई आर स्केयर इस तरीके नाल एल तक एल ना एल कैंसल पाई ना पाई कैंसल ई दी वैल्यू कितनी आ गई रो आर स्केयर टू आर एपसाइलन नॉट आ जे एदा फस्ट केस इनसाइड वाला इह च आपां कोई गॉसियन सरफेस की गल नहीं कीती इन्ना क्लीयर हो जाता जे मैं आउटसाइड ते ऑन द सरफेस भी रहण दिंदे दो केस ही बहुत आ जेकर मैं जे ऑन द सरफेस करना हो ना सिर्फ तुम आर नू की लिख देना कैपीटल आर आर वड्डा हुंदा हुंदा कितों तक चल गया कैपीटल आर तक इत्थे कैपीटल आर लिख देना बस समझ लग गई चीज़ ठीक है हुण आ देखियो जे मैं बार बार की गल करा आउटसाइड की आउटसाइड की गल करा इस तरह कोई गॉसियन सरफेस बनाता यह भी किदां दी शेप वाला होगा सिलंडरीकली होगा इहदा जिहड़ा आर आ इत्थों लैके इत्थों तक पहले दा आर जेड़ा ही वो छोटा ही कैपीटल आर नालों ए आर वड्डा वा केदे नालों कैपीटल आर नालों
आउटसाइड इहदे विच की आ आर वड्डा कैपीटल आर नालों फिर देखियो गौसला की हुंदा ई डी एस चार्ज इनसाइड अपॉन एप्साइलन नॉट इहदा आंसर इहो ही हुंदा ई डी एस इको सरफेस सिलेक्ट होना इनसाइड चार्ज किन्ना चार्ज इनसाइड किन्ना सिर्फ इन्नी जगह ते चार्ज का पहली गल फार्मूला की लिखना रो इंटू वी अपॉन एप्साइलन नॉट ई डी एस की जगह पर सेम एहो चीज़ की आऊगा टू पाई आर ते एल रो उस तरह वॉल्यूम वॉल्यूम की हुंदा एरिया इंटू लेंथ हुण किन्ने एरिए दे विच चार्ज आ पाई आर स्केयर अगे किन्ने विच ही पाई आर स्केयर हुण किन्ने एरिए च चार्ज हैगा पाई आर स्केयर कैपीटल आर स्केयर ते लेंथ एल उस तरह बस इनू सॉल्व कर लो आंसर आ गया पाई ना पाई कैंसल आर ना आर कैंसल एल ना एल कैंसल ई के दे इक्वल आ गया रो बाय टू एप्साइलन नॉट ते एक आर बचिया एदे च ए इनवर्सली प्रपोर्शनल आ इनवर्सली प्रपोर्शनल एदे विच किदां दा आया डायरैक्टली प्रपोर्शनल जेकर ग्राफ बनाउणा होवे ते ठीक है ना कल होर जिन्हें भी डाउट है ना कल अपने दो टॉपिक ही होने हैं बाकी इन चीज़ों फिर डिस्कस कर लेंगे ठीक है कल यूनिट खत्म करांगे।